इस मकड़ी का नाम भले ही गोलियत वर्ड ईटर हो, मगर ये पक्षी नहीं खाती, बल्कि अन्य टेरेंटुला मकड़ियों की तरह ये जाले नहीं फेंक पाती। ये जमीन पर रहती है और अपने साइज से छोटे जीव जैसे मेढक, कीड़े, छिपकली आदि को खाती है। अपने लंबे डंक से ये उन्हें काटती है, जिससे उनके शरीर में न्यूरोटॉक्सिन्स पहुंच जाता है। इसके बाद जब वो बेहोश होने लगते हैं तो मकड़ी अपने घोंसले में उन्हें ले जाती है और धीरे धीरे शरीर का खून तरल पदार्थ में बदल जाता है, जिसे वो चूस कर अपना पेट भरती है। तो दोस्तों, जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।